हेलो हाय फ्रेंड। हेलो हेलो हाय फ्रेंड। दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हो हमारे सामने जस्ट पीछे एक कोबरा सांप है जो कि काफी मत रुक जा। अरे रुकी जा रहा है काटेगा का। अरे बैठा किसने ने यार कड़ी देखी रहा। अरे मैं ही कर रहा हूँ। अरे बाकी डर लगेगा यार। फट मार देगा। हाँ वो छोड़ो एक बार काटे बाद छोड़े नहीं का वो। छोड़ा नहीं गया फाइनली। यार पर पाछे कड़ी काट रहा हूं तुमसे चीर मिला तो थोड़ी है कि फट काटूं छोड़ देगा। दांत गड़े ना मार कर। अरे ऐसे मूड खराब कर दिया। छोड़ेगा नहीं अपना प्यास छोड़ेगा। प्यार निकाल देगा वो थोड़ी देर में। ब्राइटनेस का ऊपर वीडियो नहीं रही। अरे मोचो से वीडियो नहीं सब 12 बजे